Bring that ass back like a boom, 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 boom. Never gave up. Bring that ass back like a boom, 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 Bring that ass back like a boom, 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 boom. Never gave up. सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Bring that ass back like a boom, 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 boom. Never gave up. बावन पीठ को शीश नवाए, उसकी पावन कथा सुनाए, शिव पुराण की जय जय बुलाए। जैसा लिखा है वो ही बताए, कनखल हरिद्वार कहलाया, सती पिता ने यज्ञ रचाया, राजा दक्ष ने सबको बुलाया। देवताओं में आनंद छाया, ब्रह्मा संग ब्रह्माणी आई, विष्णु के संग लक्ष्मी आई, इंद्र के संग इंद्राणी पहुँची, वहाँ सब ही पटरानी पहुँची। चंदा सूरज तेज दिखाया, यज्ञ झांक कर मन को लुभाया, कोचवान पालकी को सजाया। ये उस दिन की ऐसी माया, हाथी घोड़े विमान सजे थे, द्वार पे वंदन वार लगे थे, स्वागत के लिए राजा रानी बोले सबसे मीठी वाणी। सभी बेटियां पास खड़ी थी, कैसी मिलने की खड़ी थी, इधर उधर की बातें करके मन बहलाती थी हंस हंस के। सती का ध्यान था नहीं किसी को, नहीं निमंत्रण मिला उसी को, राजा
दक्ष के मन में पाप, नहीं था मन में पश्चाताप। शिव से मन में ईर्षा भारी, आगड़ क्यों है ये भंडारी। ब्रह्मा विष्णु शिव को माने, पर मेरी इच्छा ना जाने। पिछले जितने यज्ञ हुए हैं, मुझे देख सब खड़े हुए हैं। शिव से अधिक है मेरा मान, पर दामाद को नहीं है ध्यान। इसीलिए ये यज्ञ रचाया, सब देखेंगे मेरी माया। अग्नि देवता यश गाएंगे, अपना हिस्सा सब पाएंगे। राजा दक्ष ने कर लिया मन ही मन अभिमान, पर आगे का पता नहीं किसकी होगी शान। अहंकार जब बढ़ जाता है, आंख अंधेरा चढ़ जाता है। धन वैभव पाकर इंसान, पर नहीं पाता है पहचान। पिता पुत्र का अमर है नाता, कोई इसको भुला न पाता। राजा दक्ष क्यों भूला बातें, बचपन के दिन सुख की रातें। बेटी का धन होता पराया, रहता मात पिता का साया। बेटी है दर्पण का मुखड़ा, कहलाती है दिल का टुकड़ा। भजन भाव संग सती के पास, शिवगण खड़े हैं बहुत उदास। सब बोले देखो त्रिपुरारी, शोर मचा है जग में भारी। चंदा संग जा रही रोहिणी, रुक कर बोली पास मोहिनी। बोली बहन बधाई तुमको, आओ तुम्हें ले चलूं उधर को। आनंद का उत्सव है भारी, चलो चलो कर लो तैयारी। शिव जी पीछे आते रहेंगे, हम सब मिलके बातें करेंगे। तन में आग लग गई सती के, कैसे जाऊं बिना पति के। शिव से बोली करके बहाना, यज्ञ में मुझको अभी है जाना। आज्ञा दे दो हे अविनाशी, हाथ जोड़ कर खड़ी है दासी। शिव ने उसको फिर समझाया, सती का सुन के मन भर आया। बिना निमंत्रण जो जाते हैं, वो इस जग में पछताते हैं। अपना मन मत करना भारी, चली जाओ कर लो तैयारी। नंदी गण पर था बिठलाया, वीरभद्र को साथ कराया। कर श्रृंगार गई पटरानी, भोले के हृदय की शिवानी। बिना निमंत्रण गई शिवानी, सती माई जग की वरदानी। शिव से पाई थोड़ी दिलासा, हुआ था मन दर्शन का प्यासा। सती का हट ऐसा हुआ, शिव मन हुआ उदास। बिना निमंत्रण क्यों गई आज पिता के पास। ठेस लगी हृदय को भारी, पर क्या करती आज बेचारी। दरवाजे पर उसको रोका, पिता क्रोध में भर कर टोका। माँ थोड़ा मिलने को आई, दक्षपति से वो घबराई। बहनों का मन टूट रहा था, आज क्यों रिश्ता छूट रहा था। ब्रह्मा विष्णु हंस कर बोले, सती कहाँ पर छिपे है भोले। ये उत्सव है बड़ा निराला, आता जिसमें भागो वाला। क्या वो समाधि बैठे लगा के, गण भिजवा दो लाए जगा के। जब तक डमरू नहीं बजेगा, शंख भी मुख पे नहीं सजेगा। ब्रह्मा मंत्र न पढ़ पाएंगे, आहुति ना दे पाएंगे। संत महात्मा ऋषि है खाली, सूख जाएगी धर्म की डाली। पहला उत्सव है जीवन में, बात कचोटे सबके मन में। क्यों भंडारी हमसे रूठे, हम सब पढ़ना
व्यर्थ किया राजा ने धन को। क्रोध में आकर सती निहारी, देखी जगमग सब तैयारी। ओम नमः शिव शब्द मंत्र बोल कर, सबको देखा नेत्र खोल कर। योग शक्ति से ध्यान लगाया, कूद गई मंडप को हटाया। योग अग्नि से जला लिकाया, जिसने देखा वो पछताया। पड़ा यज्ञ में विघ्न था भारी, सामग्री फैली वहाँ सारी। वीरभद्र ने कर दी हलचल, खंडित वेदी हो गई उस पल। सामग्री का हो गया कूड़े जैसा रूप। अंधकार वहाँ हो गया, छिप गई जाकर धूप। समाचार भोले ने पाया, क्रोध में अपना चरण बढ़ाया। काली की योगनिया छपटे, बुझा दिया कर यज्ञ की लपटे। शांत हो गई सारी ज्वाला। शिव ने सती का रूप निकाला, कंधे पर रख लिया शरीर। हो गए शिव जी बहुत अधीर। बृहस्पति सब यज्ञ हो गया नाश, दक्ष प्रजापति